रिस्क का वादा अल्लाह का है, उसको कमाने में और पैसे कमाने में मेहनत करने का हुक्म दिया गया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जद्दोजहद करो, निकलो, अल्लाह पे भरोसा करके निकलो। जिस तरह वो परिंदों को रोजी देता तुम्हें भी देगा, लेकिन उसमें नफ्सियाती मसला ना बनाया जाए, नफ्सियाती ना बनाया जाए।